गाइज़, आप सभी का हमारे इस यूट्यूब चैनल में स्वागत है। और आज के इस वीडियो में आप सभी को मैं बताने वाला हूं कि अगर आपके पास एक पोको का फ़ोन है और उसमें आपको एक प्रॉब्लम आ रही है, यहाँ पे आपके फ़ोन में साउंड जो है वो बिल्कुल भी वर्क नहीं कर रहा है। आपके फ़ोन में जब भी आपके फ़ोन में कोई भी कॉल करता है तो आपके फ़ोन में साउंड नहीं बजता है। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको इसका सॉल्यूशन बताने वाला हूं। अगर आपके फ़ोन में भी साउंड नहीं आ रहा है, यानी कि नहीं बज रहा है, तो उसका सॉल्यूशन इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं। तो आप सभी लोग इस वीडियो को पूरा एंड तक वॉच करिए। और अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। सो गाइस, चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो कभी कभी दोस्तों इस तरीके से प्रॉब्लम आता है, या जब भी आप वीडियो वॉच करते हैं तो आपके फ़ोन में साउंड नहीं बजता है। तो सबसे पहले दोस्तों, जब भी आपके फ़ोन में साउंड नहीं बजता है तो आपको सबसे पहले अपने फ़ोन में यहाँ पे चेक ये करना है कि आपके फ़ोन में कहीं सॉफ्टवेयर अपडेट का ऑप्शन तो नहीं आ रहा है। तो सबसे पहले दोस्तों, आप सभी लोग यहाँ पे अपने फ़ोन के अबाउट में जाके सबसे पहले चेक कर लीजिए कि कहीं आपके फ़ोन में सॉफ्टवेयर अपडेट तो नहीं आ रहा है। और अगर यहाँ पे सॉफ्टवेयर अपडेट आ रहा है तो आपको उसको अपडेट कर लेना है दोस्तों। और यहाँ पे अपडेट करने के बाद दोस्तों आपको क्या करना है, अपडेट करने के बाद आपको अपने फ़ोन को एक बार रिबूट कर देना है। हो सकता है आपके फ़ोन के सॉफ्टवेयर में कुछ भी प्रॉब्लम आ रही है, तो वो प्रॉब्लम रिबूट करने से सॉल्व हो जाती है। तो आपको अपने फ़ोन को एक बार रिबूट कर देना है। उसके बाद दोस्तों आपको बिल्कुल भी कोई भी सेटिंग्स नहीं करनी है, फिर आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती है। और इस तरीके से आप सभी लोग इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। तो गाइज़, अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिए। और चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।